तो गाइस सामने जो है बुआ जो है घास काट रहे हैं, तो इस चीज़ को मैं बड़ा मिस कर रहा था। तो अभी मैं यहाँ खेत में घूम रहा था, मैंने सोचा चलो बुआ के साथ थोड़ी बातें भी कर लेते हैं। इनके साथ अभी मैंने बातें की, तो गाइस बड़ा मज़ा आ रहा है कसम से। इतने टाइम तक ना मैं मिस कर रहा था इस चीज़ को, तो बड़ा टाइम हो गया। तो आज मैं खेत में घूम रहा हूँ यहाँ पर, तो बड़ा मज़ा आ रहा है। और जो व्यू है ना, नज़ारा है ना, अल्टीमेट है। और ऐसी ठंडी हवा चली है ना गाइस, मैं बता नहीं सकता आपको। सामने मेरे बिजली महादेवता जी हैं, जो पहाड़ है और मंदिर है। और यहाँ पर जो है नरोगी धार यानी कि पहाड़ है। बहुत ही अल्टीमेट नज़ारा, हल्की हल्की धूप है, सूरज अभी जो है डूब रहा है। तो कुल मिला के जो है ना, सब चीज़ जो है ना मिक्स होके बहुत ही एक अच्छा व्यू बना रही है। तो मैंने सोचा आपको भी ये नज़ारा दिखा देता हूँ ताकि आप भी मज़ा लें। तो गाइस मिलते हैं बहुत जल्दी एक नई जगह और नई वीडियो में।